والسلام على رسول الله وعلى آله أصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري وتحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك فوز العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی رحمت اور برکت آپ سب پہ رہے. یہ ایپیسوڈ نمبر 6 ہے صحابہ سیریز کا, اور آج ہم بات کرنے والے ہیں ذو نتقین کے بارے میں, دا لیڈی آف دا ٹو بیلٹ, اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے بارے میں. جب آپ حج پہ جاتے ہیں یا عمرہ پہ جاتے ہیں, اور حج ہونے کے بعد عمرہ ہونے کے بعد جب کچھ دن باقی رہتے ہیں تو لوگ گھومنے نکلتے ہیں, اور کچھ جاتے ہیں غار حرا پہ, کچھ غار ثور پہ, اور کچھ جاتے ہیں ڈفرینٹ ہسٹوریکل اسپاٹس پہ جاتے ہیں. اور جب آپ غار ثور میں جائیں گے, غار ثور یہی غار ہے, یہی جبل ثور ہے, جب جہاں پہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ وہ رکے تھے جب ہجرت کر رہے تھے مکہ سے مدینہ کی طرف, تو قریش سے بچنے کے لیے غار ثور میں رکے تھے. تو جب آپ غار ثور کو جاتے ہیں سعودی عرب میں, تو وہاں ایک اسٹریٹ ہے, ایک راستہ ہے, اس کا نام ہے ذو نتقین اسٹریٹ, اور یہ وہی راستہ ہے جو اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے لیا تھا جب وہ اللہ کے رسول اور ان کے والد ابو بکر رضی اللہ عنہ کو کھانا پہنچانے جاتی تھی مکہ سے غار ثور کی طرف آتی تھی, اور وہ راستہ جو لیتی تھی اس راستے کا نام رکھا گیا ہے ذو نتقین اسٹریٹ. تو جب اللہ کے رسول, آپ کو پتا ہوگا ہجرت کا واقعہ, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ کے گھر پر آتے ہیں, ایک ایسے وقت آتے ہیں جب وہ اکثر نہیں آتے, یعنی دوپہر کے وقت بہت دھوپ ہوتی ہے, اور ان کے چہرے پہ ایک ایسا ایکسپریشن ہوتا ہے, تو ابو بکر رضی اللہ عنہ جان لیتے ہیں کہ کچھ امپورٹنٹ بات ہے, اور اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ مجھے اللہ کی طرف سے اجازت مل گئی ہجرت. تو ابو بکر رضی اللہ عنہ والنٹیئر کرتے ہیں کہ میں بھی آپ کے ساتھ چلتا ہوں. اور یہ جو راز ہے یہ صرف علی رضی اللہ عنہ کو پتا ہے, اور ابو بکر رضی اللہ عنہ اور ان کے فیملی کو پتا ہے, اور اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہا کو بھی پتا ہے الحمدللہ. تو یہ اتنا بڑا راز اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہا کو پتا ہے. اور جب پلاننگ ہوتی ہے غار ثور میں ہم رکیں گے, تب اسما رضی اللہ عنہا کے اوپر ذمہ داری آتی ہے کہ وہ جو ہے اللہ کے رسول اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کو کھانا پہنچائے. تو وہ کھانا پہنچاتی ہے, اور جو توشہ ہوتا ہے, جو ٹفن ہوتا ہے, وہ جو باندھنے کے لیے کچھ رہتا نہیں ہے, تو وہ اسما بنت ابو بکر رضی اللہ عنہا جو اپنا جو بیلٹ ہے, ویسٹ بیلٹ ہے, وہ نکالتی ہے اور اس کے دو ٹکڑے کرتی ہیں, ایک جو ہے اپنے ڈریس پہ باندھ دیتی ہیں, اور ایک سے وہ جو کھانا ہے, جو وہ جو پروویژن ہے اس کو باندھتی ہیں, اور تب سے ان کا لقب پڑ گیا ذو نتقین, دا لیڈی آف دا ٹو بیلٹ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھتے ہیں کہ یہ دو بیلٹ کے دو ٹکڑے کر کے ایک بیلٹ سے وہ کھانا لے کر آئی ہیں, ایک بیلٹ سے باندھ کے کھانا لے کے آئی ہیں, تو اللہ کے رسول دیکھتے ہیں اور مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے اسما, اللہ نے ان دو بیلٹ کے بدلے میں جنت میں آپ کو دو بیلٹ دے دیے. اس کا ذکر ہے صحیح البخاری میں والیوم نمبر 4,
हदीस नंबर 222। फिर उनके जाने के बाद यानी गारे सौर से आगे चले जाते हैं मदीना की तरफ अल्लाह के रसूल और अबू बकर रजी अल्लाह अनु, तो अबू जहल को पता चलता है और वो ढूंढते हुए आते हैं अबू बकर के घर। अस्मा रजी अल्लाह अनहा वहाँ उनके उन्हें मिलती हैं। अबू जहल बड़ी सख्ती से पूछते हैं कि कहाँ हैं वो दोनों, और जब अस्मा रजी अल्लाह अनहा जब मना करती हैं बताने से, रिफ्यूज़ करती हैं, तो एक ज़ोरदार थप्पड़ लगाते हैं। तो अबू जहल जब थप्पड़ लगाता है तो अस्मा रजी अल्लाह अनहा के कान से खून बहना शुरू होता है, लेकिन वो राज नहीं खोलती। तो फिर आगे आता है कि जब अल्लाह के रसूल और अबू बकर रजी अल्लाह अनहु जब कुबा पहुंचते हैं, मदीना को जाते वक्त जब कुबा पहुंचते हैं, तब अल्लाह के रसूल अपनी बेटियों को अपनी बेटियों को पैगाम पहुंचाते हैं। बेटी को उनकी बेटियां आती हैं और उनके साथ जो है अस्मा रजी अल्लाह अनहा भी आती हैं, और उस वक्त वो 7 महीने की प्रेग्नेंट रहती, यानी 7 महीने की प्रेग्नेंट रहने के बावजूद वो हिजरत की जो जर्नी है, हिजरत का जो सफ़र है वो करने से पीछे नहीं हट। और कुबा में जब आती हैं तो वो एक बेटे को जन्म देती हैं, एक बेटे को पैदा करती हैं, उनका नाम है अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह। और ये अब्दुल्ला जो है ये मुहाजिरों में पहला बच्चा होता है, और सारे मुसलमान वो खुश हो जाते हैं, और उनकी तहनीक जो है अल्लाह के रसूल खुद करते हैं। और अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर के बारे में एक बहुत जलील कद्र सहाबी हैं, और बड़े ही ज़बरदस्त वाक़ियात हैं इनके बारे में। तो इंशाअल्लाह कभी मौका मिले तो इंशाअल्लाह इनके बारे में भी बताएंगे। तो अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर जो हैं अस्मा बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा के बेटे हैं। अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी हैं। उनके माँ का नाम था कुतैला बिन्त अबू उज़्ज़ा, कुतैला बिन्त अब्दुल उज़्ज़ा। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा की माँ को यानी कुतैला को जमाने जाहिलियत में ही तलाक दे चुका था। वो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की स्टेप सिस्टर हैं, यानी वालिद अबू बकर हैं यानी, लेकिन माएँ जो हैं अलग अलग। अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के शोहर का नाम था ज़ुबैर इब्न अल-अवाम, उनका टाइटल था हवारी रसूल, द डिसाइपल ऑफ द प्रॉफिट। और पहले मैं ज़ुबैर इब्न अल-अवाम रजी अल्लाह अन्हु के बारे में आपको बताने वाला था, लेकिन जब मैंने उनकी बायोग्राफी पढ़ी, जब उनके वाकियात पढ़े, तो इतने ज़बरदस्त वाकियात हैं, इतने ज़बरदस्त उनकी जो बायोग्राफी है, तो मैं जो है इस छोटे से वक्त में मुझे लगा कि मैं कवर नहीं कर पाऊंगा, और ये नाइंसाफ़ी होगी ऐसी पर्सनालिटी के साथ। तो मैंने फिर आगे के लिए रखा हूँ ज़ुबैर इब्न अल-अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु, उनका लकब था हवारी रसूल, और ये वही शख्स हैं, ये वही सहाबी हैं जिनके बारे में अल्लाह ने कहा कि कुर्बान जाए मेरे माँ बाप आप पर, ये वही सहाबी हैं। और ये जो है अस्मा बिन अबू बकर के शोहर हैं। तो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से 10 साल से बड़ी हैं, और 14 साल की उम्र में ही वो इस्लाम कबूल करती हैं। उनसे पहले यानी अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा से पहले सिर्फ 17 लोगों ने इस्लाम कबूल किया है, यानी अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है वो 18 नंबर पे हैं जो इस्लाम कबूल करते। अबू कहाफा जो हैं यानी अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के जो वालिद हैं अबू कहाफा, उनके बारे में आता है कि जब हिजरत कर चुके हैं अल्लाह के रसूल और अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु जो मदीना पहुंच चुके हैं, तो पता चलता है कि अस्मा रजी अल्लाह अन्हा भी उसमें शामिल है। तो अबू कहाफा को पता चलता है कि अबू बकर ने जो है अपनी सारी दौलत हिजरत के वक्त जो है लेके चले गए, अपनी फैमिली के लिए कुछ नहीं छोड़ा, तकरीबन 6,000 दिरहम का जिक्र आता है। तब
अबू कुहाफा जो है अबू बकर के घर आते हैं, वो नबीना, वो एक नबीना शख्स हैं और अब तक मुशरिक हैं, बाद में वो ईमान लाते हैं लेकिन तब मुशरिक थे। तब उनको पता चलता है कि अबू बकर कुछ भी पैसा नहीं छोड़े हैं, सब पैसा लेके चले गए हैं। तो वो घर आते हैं और असमा से कहते हैं, मैं समझ रहा हूँ कि उसने यानी अबू बकर ने तुम्हारे लिए कुछ नहीं छोड़ा है, एक पैसा नहीं छोड़ा है, और तुमको भी अकेला और बेसहारा छोड़ दिया। तो फौरन असमा रज़ी अल्लाह अन्हा जो हैं छोटे पत्थर जमा करती हैं, उस पर कपड़े, उस पर एक कपड़ा ढांकती हैं, और अबू कुहाफा जो हैं, जो अंधे हैं, जो नाबीना है, उनसे कहती कि देखिए हाथ लगा के देखिए, अबू बकर ने बहुत सारे पैसे छोड़ के गए। यानी इस तरीके से वो अपने जो ग्रैंडफादर को यानी शांत करती है, यानी उनको इत्मीनान दिलाती है। उनकी माँ के बारे में आता है, कुतैला बिन्त अब्दुल उज़्ज़ा। असमा रज़ी अल्लाहु अन्हु का ईमान, उनका इस्लाम के लिए और अल्लाह और उसके रसूल के लिए जो प्यार था, जो मोहब्बत थी, उसका पता चलता है इस बात से कि जब कुतैला उनकी जो माँ है वो मदीना आती हैं और अपनी बेटी असमा के घर आती हैं, बहुत सारे गिफ्ट्स लेके आती हैं। तो असमा रज़ी अल्लाह अन्हा जो हैं घर के बाहर ही उन्हें रोक देती और जो तोहफे हैं उनको लेने से भी इनकार कर देती और पैगाम पहुंचाती हैं आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर, जहाँ पे अल्लाह के रसूल मौजूद हैं, और वो पूछती हैं, किसी को भेज के जो है वो पूछने लगाती हैं कि मेरी माँ जो हैं अभी तक मुशरिक है, उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया है और वो मेरे घर आई है, तो मैं क्या करूं? क्या उनको घर के अंदर लूं, उनके तोहफे में कबूल करूं? तो अल्लाह के रसूल कहते हैं कि बेशक वो तुम्हारी माँ है, उससे उनसे तुम्हें हुस्न सुलूक से पेश आना चाहिए, उनको घर में ले लो, उनके तोहफे कबूल करो। और तब अल्लाह के रसूल पे ये आयत नाजिल हुई, सूरह अल मुमतहना सूरह नंबर 60 आयत नंबर 8 और 9। आयत नंबर 8 में आता है, अल्लाह मना नहीं करता कि ऐसे लोगों से एहसान और इंसाफ के साथ पेश आने के लिए जो लोग तुमसे तुम्हारे दीन की वजह से तुम्हारे साथ लड़ते नहीं हैं और तुमको घरों से निकालते नहीं हैं, बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को अपना दोस्त रखता है। यानी अल्लाह सुभान व तआला कह रहे हैं कि जो है तुमसे जो झगड़ा नहीं करते, तुम्हारे दीन के बारे में जो तुमसे दुश्मनी नहीं रखते, तुम्हारे घरों से तुमको निकालते नहीं है, तो उनके साथ तुम हुस्न सुलूक से रहो, अच्छा बर्ताव करो। तो ये एक बहुत बड़ा सबक है हमारे लिए, जो भी मुसलमान है दुनिया में किसी भी हिस्से में है, एक बहुत बड़ा सबक है हमको मुस्लिम्स नॉन मुस्लिम्स के साथ जो है अच्छा रहना है, हुस्न सुलूक से पेश आना है, इंसाफ करना है, एक अच्छे दोस्त, एक अच्छे पड़ोसी रहना है। क्योंकि ऐसे लोग जो है हमें हमारे दीन के लिए हमारे दुश्मन नहीं है, ना हमको सताते हैं, ना हमको हमारे घर से निकालने की कोशिश करते हैं, ना ही घर से निकालने वालों की मदद करते हैं हमारे खिलाफ। तो ऐसे लोगों से हमें बहुत अच्छी तरह रहना चाहिए। फिर असमा रज़ी अल्लाह अन्हा का जो है एक एस्पेक्ट है उनके कैरेक्टर का, कि वो नेक और एक साले बीवी थी। हिजरत मुसलमानों के लिए एक अजीम आजमाइश, बहुत सारी मुश्किलें झेलनी पड़ी मुहाजिरों को, अपने ऐश व आराम की ज़िंदगी, अपना जो रहन सहन है, अपना जो खाना पीना है, ये सारा चेंज हो गया, बेसहारा और फुकरा हालत में, गरीबी हालत में वो मदीना पहुँचे, ना खाने के लिए सही से खाना है, ना कपड़े हैं, ना घर है, ना कोई सहारा है, बस अल्लाह और उसके रसूल के मोहब्बत के लिए उन्होंने हिजरत की मदीना में, अपना ईमान बाकी रखने के लिए, अपना इस्लाम बाकी रखने के लिए। और असमा रज़ी अल्लाह अन्हा के शोहर जो है ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु, वो भी खाली हाथ मदीना पहुंचते हैं, जो भी कुछ था वो मक्का में है। ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम के पास ना ज़मीन है, ना कोई ग़ुलाम है, ना कोई पैसा है, बहुत गरीबी थी। असमा रज़ी अल्लाह अन्हा क्योंकि उस वक्त के मक्का के एक मशहूर ताजीर
की बेटी थी, यानी अबू बकर रजी अल्लाह अनु की बेटी थी, और अबू बकर रजी अल्लाह अनु जो है वो एक मशहूर ताजिर थे, एक अमीर ताजिर थे। तो उनकी जिंदगी जो थी वो ऐशो इशरत वाली, वो ऐशो इशरत वाली जिंदगी थी, बड़े ही आराम से रही है। और यहाँ पर आने के बाद, मदीना में पहुंचने के बाद अचानक वो एक उनकी हालत गरीब हो जाती है, बड़ी ही गरीबी की हालत में वो रहती है, यानी फुकरा हालत में, पानी दूर से लाना है, जानवरों को ख्याल रख, जानवरों का ख्याल रखना है, अनाज पीसना है, सर पे वजन उठाना है। ये ध्यान रहे कि वो अल्लाह के रसूल की साली साहिबा भी थी, यानी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की बहन भी थी, और जुबैर इब्न अल अवाम के पास सिर्फ एक घोड़ा था और एक ऊंट था, तो उन जानवरों का वो ख्याल रखती थी। अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा अपनी कहानी अपने अल्फाज में बयान करती हैं, इसका जिक्र है सही बुखारी में वॉल्यूम नंबर 7 पेज नंबर 111 हदीस नंबर 151। अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि जब जुबैर ने मेरे साथ निकाह किया तो उनके पास ना जमीन थी, ना पैसा था, ना खुद गुलाम था, बहुत गरीब थे, सिर्फ एक ऊंट और एक घोड़ा था, और मेरा काम था घोड़े का ख्याल रखना, घोड़े को चराना, और जो है खजूर की गुठलियों को पीसना ताकि जानवरों को दे सके, फिर ऊंट का भी ख्याल रखना है, ऊंट को भी पानी पिलाना है, ऊंट को भी खाना खिलाना है, ये सारे सख्त काम मैं करती थी। मैं अनाज पीसती थी और आटा बनाती, लेकिन मुझे रोटी सेकना, मुझे रोटी सेकना नहीं आता, रोटी नहीं सेक सकती। तो मेरी मदद अंसारी औरतें करती थी, और बेशक अंसारी औरतें जो है बहुत अच्छी थी। अल्लाह के रसूल ने अज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु को एक ज़मीन का टुकड़ा दिया मदीना से 3 फरसाख के दूरी पर, यानी तकरीबन 8 किलोमीटर के दूरी पर एक ज़मीन का टुकड़ा दिया। अस्मा रज़ी अल्लाहु अन्हा कहती हैं मैं वहाँ से सर पर अनाज का टोकरा रख कर लाती थी, बहुत वज़न रहता था। एक दिन रास्ते में अल्लाह के रसूल मिलते हैं, वो ऊंट पर है और उनके साथ कई सहाबा भी हैं। जब अल्लाह के रसूल देखते हैं कि अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है इतनी दूर से इतना वज़न अपने सर पे ढो के ला रही है, तो वो अपने ऊंट को इशारा करते हैं, वो ऊंट बैठ जाता है। फिर अल्लाह के रसूल जो है अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा को इशारा करते हैं कि वो आप पीछे बैठ जाओ, यानी ऊंट की सवारी करो ताकि आपके लिए आसानी हो। लेकिन अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं अल्लाह के रसूल जब मुझे बुलाए तब मैं देखी कि अल्लाह के रसूल हैं, उनके साथ बहुत सारे सहाबा हैं, तो मुझे शर्म आ गई और अज़ुबैर की गिरा को मैंने याद किया। जब अज़ुबैर की गिरा याद आई तो मैंने मना कर दिया। गिरा यानी जो प्रोटेक्टिव जेलसी होती है एक शोहर की अपनी बीवी के बारे में, यानी मेरी बीवी जो है कहीं भी जाए, किसी से भी हंस के बात करे, किसी भी वक्त घर पे आए, किसी भी घर वक्त से निकल जाए, ये जो बर्दाश्त नहीं होता, ये एक शोहर की, एक इस्लामी शोहर, एक अच्छे शोहर की अलामत है कि वो गिरा वाला होता है, उसके अंदर गिरा होती है, उसके अंदर एक ऑनर, एक प्रोटेक्टिव जेलसी होती है कि मेरी बेटियाँ, मेरी बीवी, मेरी जो बहनें हैं वो कहाँ जाती हैं, कहाँ आती हैं, किससे बात करती है, क्या एक इज्जत रहती है। तो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने अज़ुबैर की गिरा को याद किया और मना कर दिया। तो आप सोच सकते हैं कि अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा ने किसको मना किया, अल्लाह के रसूल और उनके साथ जो सहाबा थे उनके साथ जाने से मना कर दिया, सिर्फ इसलिए कि उनके शोहर की गिरा उनको याद आई। तो अज़ुबैर को जब पता चलता है तो कहते हैं कि वल्लाही मुझे ये गवारा हो सकता था कि तुम उनके साथ चले जाती, लेकिन मुझे ये गवारा नहीं, ये ज़्यादा तकलीफ वाली चीज़ है कि आप इतना जो है वज़न अपने सर पे ढो के लाती हो, इतना वज़न उठाती हो, ये मुझे ज़्यादा नापसंद है, ये मुझे ज़्यादा तकलीफ देता है। तो अज़ुबैर भी कह रहे हैं कि ये जो आप वज़न उठाते तो उससे ज़्यादा तकलीफ होती। तो फिर जो है
कई दिनों के बाद अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु यानी अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के वालिद जो हैं उन्हें एक गुलाम एक लौंडी दे देते हैं और अस्मा रजी अल्लाह अन्हा का काम आसान हो जाता है। वो कहती हैं कि मुझे इन सख्त कामों से छुटकारा मिला और मुझे ऐसा लगा कि अबू बकर ने मुझे आज़ाद कर दिया। इस वाक़े का जिक्र जैसे कि मैंने कहा सही बुखारी में है, वॉल्यूम नंबर 7 हदीस नंबर 151 पेज नंबर 111 पे। तो आप सोच सकते हैं कि आजकल की जो हमारी बहनें हैं वो अपने शोहर का कितना ख्याल रखती हैं। कि अफसोस की बात है कि बहुत सी औरतें ऐसी भी हैं जो जब शोहर को कोई चीज़ पसंद नहीं आती, जब शोहर को कोई जब मना करता है किसी चीज़ से तो वो बात नहीं मानती। कि मिसाल के तौर पे जो है अगर कोई चचेरा भाई है, खलेरा भाई है, रिश्तेदार हैं, कोई इन-लॉज हैं और शोहर को पसंद नहीं है, हालांकि अगर हिजाब में अगर सही तरीके से बात करते तो फर्क नहीं, लेकिन शोहर की गिरा अगर आ रही है और वो मना कर रहा है तो बस औरत को बीवी को कहना चाहिए कि नहीं मेरा शोहर कह रहा है, मेरा शोहर मना कर रहा है, नहीं। ये जो बात है ये बात हमारी आजकल की बहनों में नहीं है। क्या हुआ मेरे भाई तो हैं, मेरे भाई जैसे हैं, मेरे रिश्तेदारी हैं, मेरे कजिन्स तो हैं, ये इन चीज़ों से जो है मसले बढ़ते हैं। मियाँ बीवी के रिश्ता, मियाँ बीवी का जो रिश्ता है वो ख़राब होता है, फैमिली पे असर पड़ता है, बदनामी होती है। तो ये सबक हम सीख सकते हैं अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा से कि कितनी बड़ी बात है कि अल्लाह के रसूल बुला रहे हैं, सहाबा मौजूद हैं और वो कह रही हैं कि मैं मुझे अज़ुबैर की गिरा याद आई और मैंने मना कर। फिर आगे चल के अज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु और अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में आता है कि उनकी दोनों की ज़िंदगी जो थी बड़ी सख्त थी। मदीना में दोनों ही मुहाजिर थे, बड़े गरीब थे, लेकिन अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है बहुत सब्र वाली थी, इबादत गुजार थी वो, और उनके शोहर इस्लाम के लिए अपने ईमान को बचाने के लिए अपने ऐश और आराम की ज़िंदगी छोड़ के मदीना आते हैं, तकलीफ़ें उठाते हैं। और अज़ुबैर जो थे कभी उनके साथ जो हैं यानी अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु जो हैं अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ सख्ती से बर्ताव करते, कुछ सख्त बात कह देते। तो अस्मा बिन अबू बकर अपने वालिद यानी अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु को कंप्लेंट करती इस बात की, तो वालिद का जवाब होता है, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु का जवाब होता है, माई डॉटर हैव पेशेंस, मेरी बेटी सब्र करो, फॉर इफ अ वुमन हैज़ अ राइटियस हस्बैंड एंड ही डाइज एंड शी डज नॉट मैरी आफ्टर हिम दे विल बी ब्रॉट टूगेदर इन पैराडाइज। मेरी बेटी सब्र करो, क्योंकि एक औरत का शोहर अगर एक नेक शोहर है और अगर वो मर जाता है और औरत जो है फिर से दूसरी शादी नहीं करती इसके बाद, तो जन्नत में उनको टुगेदर यानी जन्नत में उनको साथ में रखा जाएगा, यानी फिर से वो मियां बीवी रहेंगे। इसका जिक्र है किताबत तबकात अल कबीर बाय मोहम्मद इब्न सईद। तो इससे बात ये भी पता चलती है कि जो एक औरत का जो लेटेस्ट हस्बैंड है, मिसाल के तौर पे एक डिवोर्स हुआ है या फिर एक विद एक औरत जो है बेवा हुई है उसके बाद शादी करते, तो जो लेटेस्ट जो शोहर है वो जन्नत में उसका शोहर बन सकता है। अगर दोनों जन्नती हैं तो वो मियाँ बीवी के साथ जन्नत में भी रह सकते हैं। और यहाँ पे देखिए वालिद का जवाब क्या है। आजकल हम देखते हैं कि हाँ माँ बाप जो हैं, लड़की के माँ बाप जो हैं, औरत के माँ बाप जो हैं, सपोर्ट करना चाहिए उनके रिश्तेदार औरत को जो है, तो लड़की को सपोर्ट करना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इतना भी इंटरफियर नहीं करना है कि मियाँ बीवी में रिश्ता ख़राब हो जाए। तो बाप का जवाब क्या है देखिए, यानी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु का जवाब क्या है कि आप सब्र करो, अपने बेटी को कह रहे हैं, ऐसे नहीं कि वो ब्लेम कर रहे हैं या फिर अपने बेटी को जो है भड़का रहे हैं। तो ये बहुत सारे सबक हमें सीखने मिलती हैं सहाबा और सहाबियात की ज़िंदगी से। और बेशक अब्दुल्ला ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु एक नेक इंसान थे, वो असहाब मुबशरा में से हैं, वो 10 लोग जिनको दुनिया में ही जो है जन्नत की बशारत मिली।
इसका जिक्र है मुस्नद अहमद, उनका लकब है हवारी रसूल। जब जंग खंदक में बड़ी ही सख्त हालात थे मुसलमानों के, और अल्लाह के रसूल कहते हैं कि कौन है जो बनू कुरैज़ा, यानी यहूद का जो कबीला था जो धोखा देने वाला था मुसलमानों को, धोखा दे चुका था तकरीबन, तो अल्लाह के रसूल कहते हैं कि कौन है जो बनू कुरैज़ा की खबर लेके आए। तो ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम कहते हैं कि मैं लाऊंगा, वो जाते हैं लेके आए। फिर दूसरी बार अल्लाह के रसूल कहते हैं कि कौन है जो बनू कुरैज़ा की खबर मुझ तक लेके आएगा। फिर ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम कहते हैं कि मैं लाऊंगा, और उस वक्त बड़ा ही रिस्क था, बड़ा ही खतरा था, आप पकड़े जाओगे तो आपको मार दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा। तीसरी बार अल्लाह के रसूल कहते हैं, तीसरी बार मौका आता है कि कुछ खबर चाहिए बनू कुरैज़ा की, तीसरी बार भी अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम कहते हैं कि मैं लेके आऊँगा खबर। तब अल्लाह के रसूल कहते हैं कि रसूलों के जो है हवारी होते हैं, और मेरे हवारी जो हैं, मेरे जो डिसाइपल हैं, वो अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम हैं। आपको याद, आपको पता है कि कुरान में आयत हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों के बारे में, जब ईसा अलैहिस्सलाम पूछते हैं कि कौन है मेरे हवारियों, कौन है मेरे मददगार, तो हवारियों कहते हैं कि हम हैं आपके मददगार। तो ये एक अलग किस्सा है। तो कुरान में जिक्र है कि हवारियों यानी जो क्लोजेस्ट सर्कल है, एक रसूल का जो एकदम कोर ग्रुप है, तो वो उसमें जो है अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम है, एक नेक सहाबी। तो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है बड़ी खुशनसीब हैं कि ऐसा नेक शोहर उन्हें उनको मिलता है। फिर अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा जो है अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की माँ है, बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी है। फिर वो उरवा इब्न ज़ुबैर की भी माँ है, जो मदीना के टॉप स्कॉलर्स में से हैं। एक बार एक और एक वाकिया है कैसे कि मियाँ बीवी कैसे होना चाहिए, कैसे रिश्ता होना चाहिए उनका। एक बार एक गरीब आदमी अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास आता है, कहता है कि मुझे तिजारत करनी है, मैं बहुत गरीब हूँ, और आपका जो घर का जो शेड है, आपकी जो छत का जो छांव गिरती है, वहाँ पे मैं मेरी तिजारत स्टार्ट करना चाहता हूँ, मेरी छोटी सी जो भी दुकान वगैरह है वो लगाना चाहता हूँ। तो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि अगर मैं तुमको इजाज़त दूंगी तो अज़ुबैर को बुरा लगेगा, शायद वो चिढ़ जाए, शायद वो नाराज़ हो जाए, तो तुम जो है तुम्हारी रिक्वेस्ट जो है वो अज़ुबैर के सामने की करो, बाद में जब अज़ुबैर आएंगे तो उनके सामने ये बात कहो, फिर अज़ुबैर अगर मानते हैं तो ठीक है। तो फिर वो आदमी आता है अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने जो है वो फिर से रिक्वेस्ट करता है। तो अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम कहते हैं कि जब उनको पता चलता है कि अस्मा ने मना किया है, तो कहते हैं अपनी बीवी से, तुमने क्यों मना किया इस गरीब को, अब इस गरीब को क्यों मना किया कि वो अपनी तिजारत हमारे घर के छांव के नीचे करे। तो आप गौर करें कि अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा भी चाहती थी कि उस गरीब की मदद करे, लेकिन उन्हें डर था, उन्हें फिक्र थी कि मेरा शोहर जो है वो नाराज़ ना हो जाए, उसको बुरा ना लगे कि मेरी बीवी अपने आप से जो है इजाज़त दे रही है। तो इन छोटी छोटी बातों का जो है ख्याल रखना चाहिए हर औरत को, हर बीवी को, हर नेक बीवी को, क्योंकि जो है हदीस में आता है बहुत सारे हुकूक हैं मियाँ बीवी के, जो है मियाँ के भी, शोहर के भी हुकूक हैं और बीवी के भी हुकूक हैं। तो अगर हम एक दूसरे का ख्याल रखेंगे, एक दूसरे का, एक दूसरे की इज्जत करेंगे, एक दूसरे की बात मानेंगे, क्योंकि आजकल के जो माहौल है, आजकल का जो मीडिया का माहौल है, सैटेलाइट चैनल्स में जो है का माहौल है, टीवी सीरियल्स देख देख के जो है शोहरों का भी दिमाग ख़राब हो रहा है, और जो है औरतों का भी जो दिमाग ख़राब हो रहा है, शोहर की ये फेमिनिज़म जो चल रही है, जो औरतों का जो रवैया है वो बदल रहा है, और वो इसमें फ़ख्र महसूस करते हैं कि इंडिपेंडेंट हैं, तो इंडिपेंडेंट तो हैं बिल्कुल, लेकिन अल्लाह ने जो आपको जो रोल दिया है वो आपके बेहतर ज़िंदगी के लिए है। अगर आप अपने शोहर को अपना बादशाह समझेंगी, और तो आप उसकी मलिका बन के रहेंगी, और अगर आपके शोहर को आप अपना नौकर समझेंगी तो आप नौकरानी बन के रहेंगी। तो ये औरत का जो है ये मर्तबा है, और ज़िंदगी के खुशियों का राज भी है कि शोहर की बात माने, शोहर अगर कोई बात गलत है, कोई गलत है, नाइंसाफी वाली बात हो रही है, तो
तो उसको प्यार से समझाएं, उसको एक अच्छी तरीके से समझाएं। तो इस तरीके से अगर होगा तो इंशाल्लाह जो है हमारे जो मुस्लिम फैमिलीज हैं वो तो खुशी से जी सकेंगी इंशाल्लाह। तो बहुत सारे लेसन हैं और आगे चल के जिक्र आता है कि अस्मा रजी अल्लाह अन्हा और ज़ुबैर इब्न अल अवाम जो है बहुत अमीर हो जाते हैं आगे चल के। और अस्मा रजी अल्लाह अन्हा जो है अपना तकवा वही कायम रखती है, अमीरी के दौर में भी अपना तकवा कायम रखती हैं, अपना हिजाब कायम रखती हैं, अपनी तौहीद बाकी रखती हैं। उनके बेटे अल मुंजिर जो हैं वो इराक से उन्हें महंगे तोहफे भेजते थे लेकिन अस्मा रजी अल्लाह अन्हा मना करती। एक बार अल मुंजिर जो है एक महंगा ड्रेस भेजते हैं उनके लिए तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा मना करती हैं। तो अल मुंजिर कहते हैं ए माँ ये तो ट्रांसपेरेंट नहीं है, ये ड्रेस तो जो है ट्रांसपेरेंट नहीं है, अच्छा है, इससे हिजाब रहेगा। तो अस्मा कहती है, और जब वो बूढ़ी हो चुकी है और जो है नबीना भी हो चुकी है, वो नबीना भी हो चुकी है मतलब आखिरी दौर में वो नबीना भी होती है, तो नबीना हो चुकी है लेकिन वो कहती है कि लेकिन ये ड्रेस जो है टाइट है और ये हिजाब में हिजाब के लिए सही नहीं। फिर अल मुंजिर उनके बेटे जो है वो ड्रेस को चेंज करते हैं और एक बेहतर ड्रेस उनको भेजते हैं जो वो कबूल करते हैं। तो इससे हमें पता चलता है कि कैसे अस्मा बिन अबू बकर जो हैं अमीरी के हालत में, गरीबी के हालत में, जवानी के हालत में, बुढ़ापे की हालत में, ज़िंदगी के हर मोड़ पे हर दौर में कैसे अपना ईमान को कायम रखते हैं, कैसे अपने इस्लाम को कायम रखते हैं। फिर आगे चल के अज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम जो है उन्हें तलाक देते हैं और वो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने बेटे अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के घर जाती हैं, उनके साथ में रहती हैं बड़ी इज्जत के साथ, बड़े एहतराम के साथ। और उन्हें एक ट्यूमर होता है, गांठ हो जाती है नेक पे, गर्दन पे। अल्लाह के रसूल उनके लिए दुआ करते हैं और वो ठीक हो जाती है। और जब वो ठीक होती है तो ग़ुलाम आज़ाद करती है। और जब भी इसके आगे वो बीमार होती और शिफा याफ्ता हो जाती बाद में तो एक ग़ुलाम आज़ाद करती। तो हमें ये पता चलता है कि बीमारी जब होती है हमें तो दुआओं दवा के साथ, दवा भी है, दवा के साथ जो है दवा के पहले जो है दुआ का बड़ा असर होता है और सदक़े का बड़ा असर होता है, गरीबों की मदद करना, ये सब जो है हमारी बीमारी को शिफा करने में काम आ सकते हैं। तो हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि दवा के साथ साथ जो है नेक काम करना है और दुआएं करना है कि इस बीमारी से शिफा मिल जाए, फिर सदका करना है, गरीबों की मदद करना है। और इस तरीके से करेंगे तो जल्दी कोई अगर बीमारी हो तो हमें शिफा मिल सके। फिर अस्मा रजी अल्लाह अन्हा की आखिरी दौर में उनकी दो बड़ी आजमाइशें होती हैं। अस्मा रजी अल्लाह अन्हा जो है 100 साल की उम्र तक पहुँचते, 100 साल तक अल्लाह ने उन्हें महफूज रखा। दिमागी तौर पे वो बिल्कुल ओके थी, बिल्कुल दिमागी तौर पे वो आखिर तक अच्छी रही। यानी जब हम देखते हैं कि बुढ़ापे में लोग जो हैं कुछ बहकी बहकी बातें करते हैं या फिर कुछ भूल जाते हैं, जल्दी गुस्से में आ जाते हैं, लेकिन ये बात अल्लाह ने अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा को इस बात से महफूज रखा हालांकि वो 100 साल की हो चुकी है। फिर उनके पूरे दांत भी जो है महफूज थे, एक भी दांत उनका टूटा नहीं है। फिर अपने ज़िंदगी के आखिरी दौर में उनकी दो बड़ी आजमाइशें होती हैं। एक तो है उनकी बिनाई चली गई आखिरी दौर में और दूसरी आजमाइश बड़ी ही सख्त है। जिन लोगों को इस्लामी तारीख का पता है, जो उमैया कैलिफेट है, खुलफाए राशिदून के बारे में जो सिविल वॉर्स हुए हैं मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु और अली रज़ी अल्लाह अन्हु के दरमियान जो जंग हुई है, फिर जो है उमैयाद और अब्बासिड कैलिफेट की जो जंग, बड़ी ही एक इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त हिस्ट्री है। जो जिन लोगों को पता है इस तारीख के बारे में तो वो जानते होंगे कि इस्लामी तारीख के पुरफितन दौर में अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा की आजमाइश हुई, जब यजीद इब्न मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु खलीफा बने और उसके बाद उनके मरने के बाद उनके बेटे यजीद इब्न मुआविया जब खलीफा बनते हैं तो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा के बेटे अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर उनकी खिलाफत को तस्लीम नहीं करते, उनके खिलाफ जंग करते हैं
और हिजाज का पूरा एरिया यानी मक्का और अतराफ का एरिया उनके कंट्रोल में रहता है। फिर इन द ईयर 683 यजीद के मौत के बाद वो अपने आप को यानी अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो है अपने आप को खिलाफा अपने आप को खलीफा डिक्लेयर करते हैं, खलीफा बनते हैं और उमय बहुत फिर उमैयाद कैलिफेट में अब्दुल मालिक इब्न मरवान वगैरह सब अपनी फौज भेजते हैं। तो उमैयाद कमांडर अल हज्जाज इब्न यूसुफ मक्का को घेर लेते हैं और अब्दुल्ला इब्न जुबैर के साथ बहुत बड़ी जंग होती है। उमैयाद की फौज जो है मक्का के अतराफ 5 महीनों से ज़्यादा घेरे हुए है, पत्थर बरसाए जा रहे हैं, कई लोग मर रहे हैं उसमें, यहाँ तक कि काबा की जो बिल्डिंग है काबा भी डिस्ट्रॉय हो रहा है अल हज्जाज इब्न यूसुफ जो पत्थर बरसा रहा है उस वजह से। और इस पुरफितन दौर में अब्दुल्ला इब्न जुबैर रजी अल्लाह अन्हु जो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के बेटे हैं वो लड़ रहे हैं और उनके साथी जो है उन्हें छोड़ के जा रहे हैं। और अल हज्जाज इब्न यूसुफ एक ऑफर देते हैं, वो एक ऑफर देता है कि जो भी अब्दुल्ला इब्न जुबैर को छोड़ के मेरे पास आएगा तो मैं उसे माफ़ कर दूंगा और उसके लिए सारी आसानियां हैं। तो बहुत सारे लोग अब्दुल्ला इब्न जुबैर को छोड़ के चले जाते हैं, बस चंद लोग अब्दुल्ला इब्न जुबैर के साथ बचते हैं, बड़े ही और वो भी बस कुछ ही घंटों के मेहमान हैं। बहुत ज़बरदस्त लड़ाई चल रही है हरम में, पत्थर बरसाए जा रहे हैं, सब चल रहा है। तो अब्दुल्ला इब्न जुबैर अपनी माँ के पास आते हैं मक्का में, जो है वो आते हैं और अपनी माँ से पूछते हैं कि अस्सलाम वालेकुम या उम्मी, कि अस्मा बिन्त अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं वालेकुम अस्सलाम। अस्मा बिन्त अबू बकर कहते हैं कि क्या बात है, कौन सी बात आपको यहाँ लेके आई, जबकि मक्का पे हज्जाज इब्न अल यूसुफ के पत्थर गिर रहे हैं, लोग मर रहे हैं, तो तुम वो जंग छोड़ के यहाँ क्यों आए। तो अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहते हैं कि टू सीक योर एडवाइस, तुम्हारी राय लेने के लिए। तो अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मेरी राय किस बारे में रहे। तो अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहते हैं कि लोगों ने मुझे छोड़ दिया है, मुझे सब लोगों ने छोड़ दिया, बस चंद गिने चुने लोग मेरे साथ हैं, हम लड़ रहे हैं, लेकिन 1 या 2 घंटे ही हम उनको रोक सकते हैं, हमारा मरना तय है। और बनू उमैया के मैसेंजर्स हमारे पास आ रहे हैं, बनू उमैया के जो मैसेंजर्स है वो आके हमें ऑफर दे रहे हैं, दुनियावी दौलतों का ऑफर दे रहे हैं, सारी ऐशो आराम का ऑफर दे रहे हैं, तो आपकी राय क्या है, क्या मैं अपने हथियार डाल दूं और अब्दुल मालिक इब्न मरवान को खलीफा तस्लीम कर लूं, आपका क्या है। तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं, इफ यू थिंक दैट यू आर राइट एंड दैट यू आर स्टैंडिंग अप फॉर द ट्रूथ देन फाइट। एक माँ जो है अपने बेटे, अगर कोई और माँ होती तो कहती कि अरे बेटे छोड़ दे, सब छोड़ दे, हथियार डाल दे, उसकी बात मान ले और अपनी जान बचा, मैं तुम्हें मरते हुए देखना नहीं चाहती। लेकिन अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि अगर ए अब्दुल्ला, अगर तुमको लगता है कि तुम हक की लड़ाई लड़ रहे हो, तुम सच के लिए खड़े हुए हो, तो तुम लड़ो और शहीद भी होते हो तो कोई बात नहीं, तुम्हारे जो साथी जैसे शहीद हुए, तो तुम्हारे लिए जो लड़के तुम्हारे इतने सारे साथी जो शहीद हुए उनकी तरह ही तुम भी शहीद हो जाओ, लेकिन अगर तुम इस दुनिया की दौलत चाहते हो तो तुम एक बड़े ही गए गुजरे आदमी, बड़े ही बुरे आदमी, और तुमने अगर ऐसा किया यानी दुनिया की दौलत में अगर हथियार डाल दिए तो तुम अपने आप को बर्बाद कर रहे हो, यानी अल्लाह की नजर में गिर रहे हो। तो अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहते हैं कि बट आई विल बी किल्ड टुडे, देयर इज नो डाउट, मैं आज मरने वाला हूं, इसके बारे में कोई शक नहीं। तो अस्मा बिन अबू बकर रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं दैट इज बेटर फॉर यू, ये तुम्हारे लिए अच्छा है, अल हज्जाज के सामने यानी उसके सामने हथियार डालने से, सरेंडर करने से बेहतर है कि तुम शहीद हो जाओ।
तो अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहते हैं कि मैं मौत से नहीं डरता, बल्कि मैं इससे डरता हूँ कि वो मुझे म्यूटिलेट करेंगे, यानी मेरी बेइज्जती करेंगे, मेरे जो जिस्म को काट डालेंगे, टुकड़े टुकड़े करेंगे। तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि देयर इज नथिंग आफ्टर डेथ दैट अ मैन शुड बी अफ्रेड ऑफ, कि मौत के बाद किसी इंसान को डर, किसी बात का डर नहीं रहना चाहिए। मौत के बाद क्या, एक बार मौत होगी खत्म। स्किनिंग डज नॉट कॉज एनी पेन टू द स्लॉटर्ड गोट, यानी जुबा की हुई बकरी को अगर उसकी जो स्किन, उसकी जो चमड़ी निकालेंगे तो उसको कोई तकलीफ नहीं होती, वो ऑलरेडी जुबा हो चुकी है। देखिए माँ अपने बेटे को कैसा समझा रही। फिर अब्दुल्ला खुश होते ये सुन के और कहते हैं व्हाट अ ब्लेसेड मदर, क्या बेहतरीन माँ है मेरी। तो वो कहे अब्दुल्ला इब्न जुबैर कहते हैं कि इफ आई एम किल्ड देन डू नॉट ग्रीव ओवर मी, ए माँ अगर मैं मर जाऊँ, आज शहीद हो जाऊँ तो मेरे ऊपर गम ना करो। तो अस्मा कहती है कि आई शैल ग्रीव फॉर यू ओनली इफ यू आर किल्ड इन वेन, मैं तुम पर गम करूंगी सिर्फ उस हालत में अगर तुम किसी गलत रीजन के वजह से आप अगर मरते हो, तभी आप पर मैं गम करूंगी, अगर लेकिन अगर हक के लिए लड़ के आप मर रहे हो तो मैं तुम पर गम नहीं करूंगी। तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं ए मेरे बेटे मेरे पास आओ ताकि मैं तुम्हें सूंघ सकूँ, तुम्हें छू सकूँ। उस वक्त वो नाबीना है अस्मा रजी अल्लाह अन्हा, कहते हैं ए अब्दुल्ला मेरे बेटे मेरे करीब आओ, मैं तुम्हें गले लगाना चाहती। और अब्दुल्ला जो है उन्हें उनके गले मिलते हैं और अस्मा जो है अस्मा रजी अल्लाह अन्हा उन्हें चूमती हैं, उन्हें अपने गले लगाती हैं और कहती है कि मैं शायद ये हमारी आखिरी मुलाकात है। और वो गले जब गले लगाती हैं तो चौंक जाती हैं अस्मा रजी अल्लाह अन्हा, कहती है कि ये क्या है ए अब्दुल्ला ये क्या है। तो अब्दुल्ला कहते हैं ये आर्मर है, ये जो आर्मर है जो प्रोटेक्ट करता है ये वो है। तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि जो शहादत चाहते हैं ये उनका ड्रेस नहीं है, जो शहादत चाहते हैं ये उनका लिबास नहीं हो सकता, तो अब्दुल्ला ये निकाल दो और एक सिरवल पहन लो। सिरवल, सिरवल यानी एक लंबी इजार है, लॉन्ग अंडर गारमेंट है इजार। अस्मा कहती हैं कि सिरवल पहन लो क्योंकि अगर तुम मर जाओगे तो तुम्हारे औरा जो है, तुम्हारे बॉडी पार्ट जो एक्सपोज ना हो जाए, तुम्हारे औरा एक्सपोज ना हो जाए। तो अब्दुल्ला इब्न जुबैर जाते हैं और अपना आर्मर निकालते हैं और सिरवल पहन लेते हैं और हरम की तरफ निकल जाते हैं अपने साथियों के पास लड़ने के लिए। आप सोच सकते हैं कि एक माँ अपने बेटे को कैसा एनकरेज कर रही, कैसे हक के लिए, कैसे इंसाफ के लिए, कैसे हिम्मत, कैसे उनको हिम्मत दे रही है, कैसे उनको एनकरेज कर रही है और कैसे उनके पास, इन लोगों के पास दुनिया की कोई अहमियत नहीं थी और मौत से इनको ज़रा भी डर नहीं था और ज़िंदगी से इन्हें ज़रा भी प्यार नहीं, तो कैसे उनकी बातें, कैसा उनका जो डिस्कोर्स है, कैसी बातें करते हैं। फिर अब्दुल्ला जो है, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर हरम की तरफ जाते हैं और शाम तक वो शहीद हो जाते। वो दिन था 17 जुमादुल उला का, शहीद हो जाते हैं, उन्हें बुरी तरह म्यूटिलेट किया जाता है, उन्हें टांग दिया जाता है। अस्मा को पता चलता है, अस्मा रजी अल्लाह अन्हा को हज्जाज उन्हें बुलाते हैं, अस्मा रजी अल्लाह अन्हा मना करती है, नहीं जाता। हज्जाज फिर से मैसेज भेजते हैं कि अगर तुम नहीं आओगी तो मैं लोगों को भेजूंगा कि तुम्हारे बाल पकड़ के तुम्हें घसीटते हुए मेरे पास लेके आए। तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा जवाब देती हैं कि मैं नहीं आऊंगी, अगर तुम लोगों को भेजना है जो मेरे बाल घसीट के, तुम बाल खींच के घसीटते हुए तुम्हारे पास लेके आए तो ठीक है, लेकिन मैं खुद से नहीं आऊँ। तो हज्जाज इब्न यूसुफ जो तारीख जानते हैं, वो जानते हैं कि कैसा एक क्रूएल, कैसा टायरेंट था हज्जाज इब्न यूसुफ, एक बहुत ही जालिम कमांडर। तो वो खुद जूते पहनता और अस्मा रजी अल्लाह अन्हा के घर आ जाता है, उनके पास पहुंचता है और कहता है कि तुम्हारा क्या ख्याल है, तुम्हारे बेटे की ऐसी हालत मैंने की, तुम्हारा क्या ख्याल है। तो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि तुमने मेरे बेटे की जिंदगी बर्बाद की और उसने तुम्हारी आखिरत को बर्बाद की। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि दो आदमी असकीफ ट्राइब, असकीफ कबीले से दो आदमी उठेंगे
एक लायर है, उसका नाम था मुख्तार इब्न अबी उबैद असखफी, जो एक लायर था। और दो आदमी उठेंगे उस ट्राइब से, एक लायर रहेगा और एक टायरेंट रहेगा। टायरेंट यानी जुल्म, जालिम, बहुत ही जालिम आदमी रहेगा। तो लायर को तो हमने देख लिया, लेकिन टायरेंट को अब आपको देख रहे हैं। टायरेंट जो है वो तुम हो। अल हज्जाज इब्न अल यूसुफ जो है सुनता है, कोई जवाब नहीं देता और वापस चले जाता। तो इस तरीके से जो है आसमा रजी अल्लाह अन्हा जो है, जरा भी उन्हें हक बात कहने का जो है, हक बात कहने से जरा भी पीछे नहीं हटती है वो, और अल हज्जाज इब्न अल यूसुफ के सामने हक बात कहती है। फिर उन अब्दुल्ला इब्न जुबैर उनके बेटे के शहीद होने के 10 दिन के बाद, 73 आफ्टर हिजरी, यानी 73 हिजरी एरा में वो भी चल बसती है, वो भी वफात पाती है। इस बात का जिक्र है सही मुस्लिम में। ये जो वाकया हुआ, जो अस्मा रजी अल्लाह अन्हा जो अल हज्जाज इब्न अल यूसुफ को जो जवाब देती है, इसका जिक्र सही मुस्लिम में है, हदीस नंबर 6176। जो जिक्र है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, जो दो आदमियों का जिक्र करते हैं असकीफ ट्राइब के, एक है लायर और एक है टायरेंट, तो इस हदीस का जिक्र सही मुस्लिम में, सही हदीस नंबर 6176 में। तो 10 दिन के बाद अब्दुल्ला इब्न जुबैर के की शहादत के 10 दिन के बाद ही उनकी माँ यानी अस्मा बिन अबू बकर रज़ी अल्लाहु अन्हा जो हैं वो भी वफात पाती हैं। तो ये है उनकी ज़िंदगी का एंड कह सकते हैं, लेकिन जो है आखिरत में जो है ये बड़े ही कामयाब लोग हैं, और इनके लाइफ जो है, इनके जो ज़िंदगियां जो है, एक हमारे लिए हमेशा एक इंस्पिरेशन रही हैं। और अफसोस की बात है कि ऐसे इंस्पिरेशनल स्टोरीज, ऐसी इंस्पिरेशनल हिस्ट्री को हम छोड़ के दूसरे लिटरेचर की तरफ जाते हैं। हमारे बच्चे जो हैं ऐसी पर्सनालिटीज़ के बारे में नहीं जानते हैं, उनके सैक्रिफाइसेस को नहीं जानते हैं, उनकी डायनामिक पर्सनालिटीज़ को नहीं जानते हैं। तो ये बदलना चाहिए, टॉक्स के ज़रिए, दर्स के ज़रिए, किताबों के ज़रिए, ये जो है ऐसे पर्सनालिटीज़ के बारे में हमें डिस्कस करना चाहिए, हमें जानना चाहिए, हमारे बच्चों को बताना चाहिए, हमारे स्टूडेंट्स को बताना चाहिए, ताकि वो भी एक जो है गुड प्रैक्टिसिंग डायनामिक मुस्लिम्स बने। तो ये जो टॉक था, इसके रिसोर्सेज हैं कंपेनियंस ऑफ द प्रोफेट बाय अब्दुल वाहिद हमीद, एक फेमस किताब है अल्लाह के रसूल के सहाबियों के बारे में। फिर है किताबु तबकात अल कबीर, फिर है अल बिदाया व अल निहाया, फिर द विमेन ऑफ मदीना बा आयशा बेवली, फिर सही अल बुखारी है, फिर मुस्नद अहमद है। कई ऑथेंटिक सोर्सेज से ये जो टॉक था अस्मा बिन अबू बकर रजी अल्लाह अन्हा के बारे में ये था। और अब जो है ये टॉक ख़त्म होता है, और सवाल जवाब अगर कोई है तो इंशाल्लाह सवाल जवाब कर। अगर कोई सवाल है, अगर अस्मा बिन्त अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा के बारे में, तो सवाल कर सकते हैं। जी कोई सवाल है? कोई सवाल करना चाहते हैं तो सवाल कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। तो मुझे जैसे आपने पहले जिक्र किया कि अल्हम्दुलिल्लाह शी वाज अ पायस एंड सॉले लेडी एंड अ वेरी गुड वाइफ, तो अल्हम्दुलिल्लाह तो उससे इंस्पिरेशन मिलती है कि हम भी उनके नक्श कदम पर चले उस तरह के हों। तो उसमें दो बातें हैं, एक तो ये कि उनके माशाल्लाह से उनके अपने जो शौहर थे वो बहुत पायस आदमी थे, तो एक पायस लेडी के लिए पायस आदमी के साथ रहना आसान होता है क्योंकि फिर वो एक दूसरे को अप्रिशिएट करते हैं पार्टी में और फिर एक दूसरे के लिए मौके पेश करते हैं कि वो नेक अमल करें और फिर उसका अप्रिशिएट करते हैं।
तो अब एक तो सवाल ये है कि आजकल के दौर में इस तरह का बैलेंस नजर नहीं आता कि हस्बैंड वाइफ में अमूमन जो घर में पर्सनालिटी डिफरेंसेस की वजह से या जो गोल्स उनके माइंड में होते हैं या जो जिंदगी का गुजारने का तरीका उनके जहन में होता है वो उसमें इख्तलाफ होता है कि कोई एक अकादीन पर चलना चाह रहा है, दूसरा दुनिया की तरफ दौड़ रहा है, तो फिर उसमें किस तरह से उसको बैलेंस किया जाता है, पहली बात। दूसरी बात ये कि उनको फिर तलाक हुई, अब अगर हम आजकल के बच्चों को बताएं कि पार्टी उससे आपका घर अच्छा रहेगा सब कुछ होगा, तो फिर सवाल होगा कि फिर उनको तलाक क्यों हुई। तो अगर वो पॉइंट भी थोड़ा सा क्लियर हो तो बताया जा सकता है कि भाई उसमें भी कोई मसला है अल्लाह सुब्हानहु तआला की जो भी, तो मी नीड टू नो दैट, क्योंकि वो बात हमें नहीं पता कि इतने अच्छे उनके हस्बैंड ने इतनी अच्छी बीवी को तलाक क्यों दी, क्योंकि आजकल आपको पता है कि लोग सतही ज़हनियत रखते हैं और फौरन अंजाम को देखते हैं कि तो फिर साथ क्यों छोड़ा। तो प्लीज़ अगर आप क्लियर करें कि सूरह नूर की भी मैं जो आयत में जहन में आ रही थी कि खबीस को खबीस और अच्छे को अच्छा मिलता है, तो वो ये जिस तरह शादियां हो रही हैं आजकल तो उसमें ऐसा तो नजर नहीं आता, उसमें तो बहुत ही मुख्तलिफ जहन रखने वाले या मुख्तलिफ ईमान के दर्जों पर रहने वालों की शादियां हो जाती हैं, तो फिर व्हाट डू वी मेक ऑफ दैट, हाउ डू वी रिकंसाइल दैट? As far as I understand the question of the sister, the comment, the long comment of the sister, and I appreciate the concern she has shown about this issue. And this is the way we go about after every dars or any talk we listen, or any book we read, any knowledge we obtain. This is the approach. This is the way we, you know, we try to learn lessons. We try to apply those lessons, those aspects in our life. So as far as I understand this, the comment of the sister is that, we know that Asma radiallahu anha, she was a very pious woman, and her husband, Zubair ibn al-Awwam radiallahu anha, was a very pious man, one of the 10 persons promised, who was promised Jannah in this world itself. So we see that they were, eventually they were divorced. So the reason and the condition, the situation at that time, you know, Allah knows best, Allahu Alam. And I have read about it. You know, I have read when I was researching about this talk, I read that certain incidents I read, but I could not, authenticate them. That's why I'm not telling now. मैंने वो चेक नहीं किया हूँ वो इंसिडेंट के वो ऑथेंटिक है या नहीं, तो इस बारे में मैं कमेंट करने के लिए थोड़ा सा रुकूंगा क्योंकि मैंने चेक नहीं किया हूँ सोर्सेस। लेकिन ये बात है, मेरे भी दिमाग में ये बात आ रही थी कि दोनों की जो जिंदगी के बारे में हम जब जानते हैं और जब पता चलता है कि आखिर में जो है दे गॉट डिवोर्स, तो हाउ इट केम अबाउट, so Allah knows best, but we don't have to keep any sort of ill feeling or any sort of doubt about the sahaba and the sahabiyat. As Allah says, radhiyallahu wa radhiyanhum, Allah is pleased with them and they are pleased with Allah. So whatever happened, Allah knows best, and we respect and we love and we take inspiration from their life, and whatever happened has happened, surprisingly, many sahaba I read, they divorced their wife. So even this is an issue for me. Even I am wondering how it was, how it came about. So I think, as always, I will put the onus on Sheikh Abdul Basit Madni, and because he's a sheikh, and he has the knowledge, that level of knowledge that he can comment about this. But the basic thing I would like to tell is, whatever good things we find, we have to implement those things. We have to get inspired by their life and go ahead. And there are certain things Allah knows best. The situation then, the conditions, Allah knows. We didn't know 1400 years ago what happened. We can't judge and we can't guess even. So we leave it to Allah. And we just take the good lessons from their life, and we just get the inspiration from their life. And inshallah, it is a very good question. It is, it has to be cleared. You know, there are certain things that I am telling you, so the question is coming, so the question is not answering, so the question is not answering.
तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमारे जो फेरोज भाई हैं, मैं फेरोज भाई से रिक्वेस्ट करूंगा कि शेख अब्दुल बासित मदनी से बात करें इस बारे में, इस क्वेश्चन के बारे में, और अगर कल के दर्स में अगर वो इस बात पे अगर रोशनी डालें तो और हमारे ऑडियंस के लिए ये अच्छी बात है। और तब तक के लिए जो मैंने जो किताब मैंने जो का जिक्र किया है, कंपेनियंस ऑफ द प्रोफेट बाय अब्दुल वाहिद हमीद, ये अगर आपको मिलती है हमारे ऑडियंस को किसी को, तो इनशाला वो खरीद के रख सकते हैं, या फिर सॉफ्ट कॉपी मैंने अपने ग्रुप में भेज दिया हूँ, तो सॉफ्ट कॉपी में जो है साहबा और साहबियात के लाइफ के बारे में है, उन्हें पढ़िए इंशाल्लाह और सबक हासिल। उम्मीद है कि सवाल का जवाब, और कोई जी, सवाल है जजाकल्लाह तो खैर, भैया जजाकल्लाह खैर। सिस्टर। और कोई अगर सवाल है, यानी अदर क्वेश्चन, वी कैन टेक वन और टू क्वेश्चन। यस सर, जी, यस ब्रदर, आप नेक्स्ट कौन सा कराएंगे? और फिर हम लोग रमजान में भी कर रहे होंगे दर्स? जी। हाँ अच्छा, आपने याद दिला ऐसा कि आई इंटेंड टू टेक अ वेलकम रमजान वर्कशॉप। आई हैव टेकन दिस वर्कशॉप सिंस द लास्ट 3-4 इयर्स, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी सक्सेसफुल वर्कशॉप वेलकम रमजान, जस्ट टू गेट इंस्पायर्ड, जस्ट टू गेट पम्प्ड अप टू वेलकम द रमदान एंड द इम्पोर्टेंट कुरानिक वर्सेस, द अहादीत अबाउट रमदान। तो रमदान की वर्कशॉप इंशाल्लाह आई इंटेंड टू टेक, दैट विल बी सम एट सम अदर टाइम ऑफ द वीक, मे बी वील डू दिस वर्कशॉप नेक्स्ट वीक। तो मैंने बात की है, तो अपने ऑनलाइन दर्स ग्रुप में आपको मतलब मैसेज आएगा कि हाउ टू गेट इन दैट वर्कशॉप। द वर्कशॉप इज नेम्ड वेलकम रमदान एंड द कंटेंट इज वेरी ब्यूटिफुल, अल्हम्दुलिल्लाह, एंड आई एम डूइंग सिंस द लास्ट 2-3 इयर्स। तो इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे बहुत सारे हमारे जो ऑडियंस हैं ऑनलाइन दस ग्रुप के, तो ये वेलकम रमदान वर्कशॉप में आएंगे। और दूसरी बात जो है, मेरे जो दो सीरीज चल रहे हैं, सीरा सीरीज यानी अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी पर, और सहाबा सीरीज, तो ये दोनों सीरीज को मैं जो हूँ, जो जैसे जैसे मुझे वक्त मिलता है तो मैं डील कर रहा हूँ। तो अगला जो मेरा टॉपिक है वो जुबैर इब्न अल अवाम रज़ी अल्लाह जी अन्हु, अस्मा बिन्त अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के हस्बैंड जो हैं, उनके शोहर जो हैं जुबैर इब्न अल अवाम हवारी रसूल, तो उनके बारे में इंशाल्लाह मैं बात करने वाला हूँ। तो ऐसे ही इंशाल्लाह आगे बढ़ेगा, सीरा ऑफ द प्रॉफिट एंड सीरा ऑफ द सहाबा, एंड दैट इज द सहाबा सीरीज, राइट? एंड इन बिटवीन आई वॉन्ट टू कंडक्ट द रमदान वर्कशॉप इंशाल्लाह। तो जैसे प्लान होता है इंशाल्लाह आपको पता चले। अगर आपकी तरफ से कोई रिक्वेस्ट है, कोई टॉपिक्स अगर आपको चाहिए, जैसे कि कंपैरेटिव रिलीजन पे है, या फिर जो है कोई और हिस्ट्री ऑफ इस्लाम है, तो ऐसे कोई अगर टॉपिक्स आपके दिमाग में, तो आप शेयर कर सकती हैं और इंशाल्लाह इसके बारे में हम सोचेंगे। तो अगर कोई टॉपिक्स आपके दिमाग में है तो आप बता सकते हैं। जी, हिस्ट्री ऑफ इस्लाम का भी मेरे जहन में आया था जब आप सारे वाकयात बता रहे थे, हजाज बिन यूसुफ कर सब कुछ। तो हम लोग को पर्सनालिटीज अगर अपने हिस्टोरिकल कॉन्टेक्ट में जो उस जमाने के हालात थे या जो भी एलिमेंट्स थे जो जिसके बेसिस पे उनकी पर्सनालिटीज में जो भी कमजोरी आती थी या बेहतरी आती थी, तो वो हालात से तो इन्फ्लुएंस होते हैं। तो फिर दैट वुड बी रियली ग्रेट अगर हिस्ट्री पे अगर आपको जिस तरह से रखेंगे कोई यस लाइक बेसिक टाइमलाइन इस्लामिक हिस्ट्री की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेके आज तक की, अगर देखो कि यस हु वाज इन पावर एंड व्हाट वर द पावरफुल पर्सनालिटीज, तो फिर हम लोग के लिए, बच्चों के लिए बताना आसान होगा। तो अगर तो वो फिर उसकी रिकॉर्डिंग्स हो और फिर अपने बच्चों को सुना सके, क्योंकि हर एक के लिए जरूरी पॉसिबल नहीं होता कि एक सेम टाइम पे लाइव आ सके। जी तो आई वुड रियली अप्रिशिएट कि अगर इट्स गेयर टुवर्ड्स सिंपलिसिटी एंड टाइमलाइन एंड टुवर्ड्स लाइक यूथ एज वेल। जज़ाकअल्लाह इंशाल्लाह खैर। इंशाल्लाह आई विल इंशाल्लाह ट्राई टू यू नो टू ट्राई टू टेक एफर्ट्स इन टेलिंग यू टेलिंग पीपल अबाउट हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। एंड टिल देन वन ऑफ द बेस्ट स्पीकर ऑन द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम इज शेख यासर अल काजी। शेख
Sheikh Yasser Al-Qazi. You will find his videos, his series on Seerah of the Prophet and Sahaba and History of Islam. He's one of the best speakers on the history of Islam, Sheikh Yasser Al-Qazi. So you can watch his videos on YouTube. And inshallah, even I will try to, love telling about history, because the main thing is for telling history, historical talk or, history, we don't have to learn. The talk ko yaad nahi karna padta, theek se. Just history batani hai, story batani hai. So it's a beautiful, thing that we learn about our history, because there are a lot of confusions, lot of misconceptions, lot of misunderstandings about the Sahaba, the Sahabiyat, the first generation of Islam, which the media has spread. And bahut sari galat fehmiyan phaili hui hain, media ne phailai hain. Aur agar historical context mein agar hum jane, hamari history ko jane, to inshallah hamare liye bahut behtar hoga ki kaise unhone jo hai hamare salaf ne jo hai hamare pious predecessors ne kaise deal kiya, kaise halaat ko kaise unhone jhela, kaise face kiya. तो जिस तरीके से जैसे कि फॉर एग्जांपल जंग-ए-सिफीन के बारे में, खवारिज के बारे में, खवारिज जो हैं ये कौन है, और हम बहुत अच्छी चीज़ें सीख सकते हैं उनके गलतियों से, यानी जो गलत लोग थे, जो कैसे उन्होंने बहकाए, कैसे उन्होंने आपसी मुसलमानों को जंग कराए. बहुत सारी जंग जो है ये दुश्मन इस्लाम ने गलत सेमिया फैला के कराई. तो अगर उनके जो तरीके हैं कि कैसे वो झगड़े लगाते थे मुसलमानों में, अगर वो हम जाने, वो हम समझे, तो हमें बहुत सीख मिल सकती है, बहुत अच्छा है हमारे लिए कि कैसे लोग करते हैं. फिर खवारिज के बारे में, ये खवारिज कौन है, अली रज़ी अल्लाह अन्हु को मारने वाले वो लोग थे. फिर जो है बहुत सारे मुसलमान उनके हाथों मर गए. फिर जो है जंग सिफीन में क्या हुआ, मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु और जो है अली रज़ी अल्लाह अन्हु के कि में बहुत बड़ी जंग हुई. यानी एक इट्स वास्ट ट्रेजर ऑफ नॉलेज, एंड वी शुड नो व्हेन वी ट्राई टू नो अबाउट सो मेनी थिंग्स, व्हाई शुडंट वी नो अबाउट आवर हिस्ट्री. सो इवन आई विल ट्राई टू पुट इट इन अ कंसाइज फॉर्म, इन अ समराइज्ड फॉर्म, इंशाल्लाह मे बी. एंड प्रे फॉर मी दैट अल्लाह गिव्स मी टाइम, अल्लाह गिव्स बरका इन माई टाइम, दैट आई फाइंड टाइम टू, बिकॉज आई लव टू डू ऑल दीज थिंग्स, टू गिव to have a discourse, to have interaction with the people. Inshallah, pray to Allah that He puts barka in my time. Mujhe waqt mile inshallah, aur main zarur is baat pe dhyan dunga ke history pe, Islamic history pe kuch acche topics pe, misal ke taur pe jang-e-sifin hai, khawarij hai, yani kuch aise topics ko leke inshallah aapke samne pesh ho. Umeed hai ke sawal ka jawab. Ji, jazakallah khair. Aur ye aapne bahut acha एक आज बात करी के जो फितने इस्लामिक हिस्ट्री में सर उठाते रहे हैं और पे किस तरह उस जमाने की पावरफुल पर्सनालिटीज ने उनको काउंटर किया है. तो अगर हम उस एस्पेक्ट को ही ले लें हिस्ट्री में बजाय के पूरा टाइमलाइन में जाएं, मगर वो इम्पोर्टेंट टाइमिंग्स ले लें, तो फिर आजकल के बच्चे जो कि कंफ्यूज रहते हैं कि हाउ दे शुड बी बिहेविंग इन टुडेज वर्ल्ड, तो फिर हम उनसे शायद उनके लिए कोई सबक ले सकें, क्योंकि इस वक्त तो फितनों का दौर तो बहुत शदीद है. तो हो सकता है हम हिस्ट्री स्टडी करें तो हमें कुछ प्रेजेंट डे के लिए कुछ स्ट्रेटजीज मिल जाए. तो दैट वुड बी रियली ग्रेट इफ यू कैन फोकस ऑन. और पे हमें कोई जल्दी नहीं है, दिस इज नॉट समथिंग कि हमको कल ही मिल जाए, बट इंशाल्लाह विल प्रे के वी कैन पुट टुगेदर समथिंग लाइक दिस. जज़ाकअल्लाह खैर. अस्सलाम वालेकुम. आमीन. अगर कोई और सवाल है किसी बहन या भाई का तो कर सकते हैं, या फिर हम मीटिंग को एंड करेंगे. अगर कोई सवाल नहीं है तो हम मीटिंग को एंड कर सकते हैं. अगर कोई सवाल नहीं है तो हम मीटिंग को एंड करें. जी कोई सवाल नहीं. जी हम लोग मीटिंग एंड करते हैं इंशाल्लाह, और आगे इंशाल्लाह कुछ दिनों में फिर से इंशाल्लाह मुलाकात करते हैं. वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.